आसानी से मुफ्त खाना खा रहे हैं और उसे पता भी नहीं है कि संतरे मैंने डाले हैं। कुछ मत करो, मुझे स्थिति पता चल गई है। असल में वो संतरे उन दोनों ने डाले हैं। ये दोनों मुफ्त खाना खाने से चूक गए। ये तो बेतुकी बात है। चलो चलकर उनसे हिसाब करते हैं। आओ सर, आपका स्पाइसी चिकन आ गया। आओ आओ, जल्दी से खाओ। हे, ये तो वही पुरानी दाल है। ये क्या हो रहा है? मत सोचो कि मुझे नहीं पता तुम दोनों क्या कर रहे हो। बात करने का तरीका ठीक है या नहीं? हम दोनों ने क्या किया है? क्या तुमने दर्द को कढ़ाई में डाल दिया है? मुझे नहीं पता। सच में सोचना भी मत कि मुफ्त खाने का कोई मौका है। मैं तुम दोनों को मार डालूंगा।